हेलो नमस्कार जोहार साथियों, आरएस लकड़ा ब्लॉग में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम और हमारे मित्रगण रांची से करीब 120 किलोमीटर दूरी पे जा रहे हैं। कहाँ जा रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, ये जानने के लिए आप ब्लॉग में बने रहें। जहाँ भी जा रहे हैं बहुत खूबसूरत जगह है, हर तरफ पहाड़ों से घिरा हुआ है, खूबसूरत नदियाँ हैं, यूँ कहिए कि खूबसूरत वादियाँ हैं वहाँ पर। क्या ही कहें, बहुत अच्छा जगह है। तो जानने के लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो दोस्तों फाइनली हम लोग रांची से निकल चुके हैं। आप देख सकते हैं मेरे दोस्त पीछे हैं और ये भैया जी हैं, गाड़ी चला रहे हैं। करीब हम लोग यहाँ से 3 घंटा लग जाएगा ना। 3 घंटा में हम लोग अपने मंजिल तक पहुँच जाएंगे। तब तक आप लोग हमारे वीडियो में बने रहें। मिलते हैं लास्ट में। तो दोस्तों इस वक्त हम लोग मौजूद हैं बेड़ों के एक होटल में और हम लोग सुबह बहुत जल्दी निकल गए थे, कुछ खाए पिए नहीं थे। कुछ खाने के लिए यहाँ पर हम लोग रुके हुए हैं। हमने बहुत खाना ऑर्डर कर दिया है, कुछ दूर में यहाँ खाना आ जाएगी। तो देखते हैं खाने में क्या क्या मिलता है, कैसा होता है। देख सकते हैं खाने में हमने ये ऑर्डर किया है, ये कचौड़ी है और साथ में छोला है। अब यही मिला खाने के लिए तो इसी को खा लेते हैं। तो फाइनली खाना खाने के बाद हम लोग निकल पड़े हैं। अभी भी काफ़ी लंबा सफ़र तय करना है। अभी भी करीब 2 घंटा के करीब लगेगा पहुंचने के लिए, बहुत दूर जाना है। तब तक आप लोग बने रहे वीडियो में। तो दोस्त लोग बताओ कैसा लग रहा है सफर? बहुत मजा आ रहा है। अरे बहुत मजा आ रहा है, बहुत मजा। इतना मजा आ रहा है कि लग रहा है शाम तक पहुँचे ही नहीं। अच्छा, और मौसम कैसा लग रहा है? मौसम बता दो। मौसम तो और ज्यादा मजा आ रहा है। मजा आ रहा है ना? मौसम सुहाना है। सुहाना है। भैया जी एक बार मजा आ रहा है? बहुत मजा आ रहा है। तो दोस्तों बहुत दुख वाली स्थिति आ गई है। हम लोगों की गाड़ी पंक्चर हो गई है। ये हमारे मित्रगण गाड़ी को ठीक करने की कोशिश करते हुए। तो दोस्तों काफ़ी मेहनत के बाद गाड़ी ठीक हो चुका है। अब हम लोग धीरे धीरे आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। रोड बहुत ज़्यादा ख़राब है, ऑफरोडिंग है, बोल्डर से भरा पड़ा ये रोड है। गाड़ी धीरे धीरे बढ़ रही है आगे। तो दोस्तों रास्ते में चलते चलते ये नदी मिली है जिसका नाम है उत्तरी कोयल नदी। ये नदी बिशुनपुर में है। बिशुनपुर से कुछ दूर चल के मिलती है और जाना हम लोग को इस साइड में है। इधर पहाड़ नज़र आ रहा है, देख सकते हैं आप। तो रास्ते में ये नदी मिली थी, सोचे थोड़ा रुक लेते हैं, देख लेते हैं, आप लोग को बताते हैं।
दोस्तों यही मिला अभी खाने के लिए, ये स्टार्टिंग है। इसके बाद हम लोग क्या क्या खाएंगे क्या ही बताएं। आगे आगे नहीं बताएंगे क्योंकि खुद हमें भी नहीं पता। हमें भी नहीं पता है आगे क्या मिलने वाला है। तो फिलहाल में यही Suspense रहेगा। यही मिला है खाने के लिए। अरे कौन बैठा हुआ देखो सोया कौन है? तो यही समीक्षा को लेंगे एक दो है ना। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये हमारे दोस्त काम पे लग चुके हैं। इतना क्या कर रहा हूँ बड़ी के बर्थडे मार करके चखना बांट रहे, चखना फिलहाल खत्म सिरा हो गया, चुका है, सिरा गया। है ना। ये सारे लोगों को खिला के चखना खत्म कर दिया मैं। तो फाइनली दोस्तों हम सब बिशनपुर वापस आ गए हैं। रात को करीब आते आते 12 बज गया था, इसलिए वीडियो बना नहीं पाया। अभी सुबह में वीडियो बना रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका वीडियो को देखने के लिए, और मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, मुझे सपोर्ट करें। थैंक यू।